सो गाइस आज की इस वीडियो में फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। गाइस आज मेरे पास एक जियो F220 मॉडल नंबर है। गाइस देख लीजिए, मेरे पास एक जियो का फ़ोन है जो कि इसका मॉडल नंबर है F220b। और इस फ़ोन पर गाइस काफ़ी मतलब इस फ़ोन पर दो ही चीज़ ज़्यादा ख़राब होता है गाइस, एक चार्जिंग पिन, एक चार्जिंग सॉकेट और एक माइक। ठीक है, तो इस फ़ोन पर जो है माइक ख़राब हो चुका है, बिल्कुल माइक जो है वर्किंग नहीं कर रहा है। हमारा वॉइस जो है एक दूसरे के फ़ोन पर जो है अच्छी तरीके से नहीं जा रहा है या फिर नहीं जा रहा है। ठीक है, देख लीजिए गाइस F220b इसका मॉडल नंबर है। मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर। और कभी कभी क्या होता है गाइस, अगर कोई बंदा हमको फ़ोन करता है तो हमारा आवाज़ जो है उसको उस बंदे को जो है सुनाई नहीं देती है और उसका आवाज़ हमको फिर सुनाई देती है। ठीक है, तो ऐसा अगर प्रॉब्लम आपके फ़ोन पर हो चुका है या फिर आपके फ़ोन पर किसी अगर आपके फ़ोन पर अगर आप किसी को भी कॉल करते हैं तो आपका आवाज़ अगर नहीं जाता है तो ऐसा प्रॉब्लम को आप किस तरह से रिपेयरिंग कर सकते हैं, मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। गाइस देख लीजिए, मैं यहाँ पर इस ग्रुप को खोल रहा हूँ अच्छी तरीके से। देख लीजिए गाइस, सारा इस ग्रुप को आपको अच्छी तरीके से खोल लेना है और खोल लेने के बाद यहाँ पर आपको बैक कवर को भी खोल लेना है अच्छी तरीके से। देख लीजिए गाइस, यहाँ पर मैं बैक कवर को खोल रहा हूँ और यहाँ पर थोड़ा सा वीडियो मैं फास्ट किया हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है हर बार। ठीक है, तो मैं आपको अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, वीडियो को समझिए। अगर आप एक दुकानदार हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काफ़ी हेल्पफुल है, अगर आप एक नया दुकानदार बनना चाहते हैं तो। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको प्राइस की भी जानकारी देने वाला हूँ क्योंकि मैं प्राइस की भी जानकारी आप लोगों को बताता हूँ जो भी सामान मैं मोबाइल फ़ोन पर लगाता हूँ। ठीक है, तो देख लीजिए, ये मेरा फ़ोन है मोबाइल फ़ोन जियो का। ये देख लीजिए, PCB बोर्ड को मैं यहाँ पर निकाल लूँगा अच्छी तरीके से। देख लीजिएगा, इस PCB बोर्ड को जो मैं यहाँ पर अच्छी तरीके से निकाल लेंगे। ठीक है, और निकाल लेने के बाद गाइस देख लीजिए, यहाँ पर मैं अभी इसका जो है देख लीजिए, ये वाला हमारा माइक है जो कि हमारा, और जब भी हम किसी को फ़ोन करते हैं तो हमारा आवाज़ एक दूसरे फ़ोन पर जाता है इस माइक की मदद से। ठीक है, ये वाला माइक जो हमारा ख़राब हो चुका है गाइस, तो यहाँ पर मैं भी इस माइक को शोल्डर की मदद से आपको खोल के दिखाने वाला हूँ, देखते हैं खुलता है या फिर नहीं खुलता है। तो यहाँ पर आप शोल्डर की मदद से भी माइक को खोल सकते हैं, तो देखते हैं खुल रहा है या नहीं खुल रहा है। शायद नहीं खुलेगा क्योंकि यहाँ पर एक फ़ैन चल रहा है हमारे पास, यानी पंखा चल रहा है, तो इसमें मतलब थोड़ा सा हवा लगने की वजह से भी आपका शोल्डर जो वर्किंग नहीं करेगा, नहीं खुलेगा। ठीक है, तो देखते हैं, फिर भी हम कोशिश करते हैं गाइस इसको शोल्डर से खोलने की। तो देख लीजिए गाइस, नहीं खुल रहा है। ये फ़ैन चलने की वजह से जो है यहाँ पर हर बार जो है हवा लगने की वजह से ठंड हो जाता है, इसलिए जो है हमारा शोल्डर हो अच्छी तरीके से इसे गला नहीं पाता, इसे खोल नहीं पाता। ठीक है, तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है गाइस, मैं इसे ब्लोअर मशीन की मदद से आपको खोल देता हूँ। खोलने के बाद आपको आज माइक जो आपको हम जंपर करके दिखाने वाला हूँ। जंपर किस तरह से आप कर सकते हैं। बहुत भाई क्या करते हैं गाइस कि इस प्रकार का माइक को जो है लगा नहीं सकते हैं, बार बार ख़राब कर देते हैं या फिर सोच लीजिए कि वो लगाने का साहस नहीं करते हैं। ठीक है, तो मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को माइक को जो है वो जंपर करके ही लगा के दिखाने वाला हूँ, जो कि इसमें 4 लेग्स होते हैं, एक ऑडियो सिग्नल के और एक हमारे माइक पॉजिटिव का एक सप्लाई होता है गाइस, और 2 पॉइंट जो हमारे ग्राउंड होते हैं। ठीक है, तो मैं अभी अच्छे से आपको इस वीडियो में समझाने की कोशिश करूँगा। तो देख लीजिए, मैं यहाँ पर ब्लोअर मशीन की मदद से ही इस माइक को खोल रहा हूँ और खोलने की कोशिश कर रहा हूँ गाइस, क्योंकि फैन चलने की वजह से हमारा माइक जो है वो शोल्डर से नहीं खुल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं ब्लोअर मशीन की मदद से देख लीजिए निकाल लिया हूँ, और निकाल लेने के बाद मैं यहाँ पर आपको अच्छी तरह से दिखाने की कोशिश करूँगा गाइस। तो देख लीजिए, थोड़ा सा मैं यहाँ पर दिखाने की आपको अच्छी तरह से कोशिश करूँगा गाइस। देख लीजिए, ये हमारा देख लीजिए 4 पॉइंट है हमारा, एक माइक सप्लाई का है गाइस और एक ऑडियो सिग्नल के हैं, और दो ग्राउंड है। ठीक है, मैंने 2 देख लीजिए, ये हमारा माइक है गाइस जो कि ओरिजिनल माइक है, ये जियो फोन में लगाया जाता है और उसका कीमत मात्र 25 रुपये है गाइस, जो कि आप इसे आसानी से ख़रीद के ला सकते हैं, अपने दुकानों पर लगा सकते हैं और ग्राहकों से अपना आपका मन जब चाहे जितना पैसा ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो कि एक माइक लगाने का 100 या 150 रुपये लेते हैं दुकानदार, जो कि मैं भी लेता हूँ गाइस। और यहाँ पर देख लीजिए, इस माइक को मैं भी इस फ़ोन पर लगाने वाला हूँ। देख लीजिए, मैं आपको अच्छे तरह से दिखाने की कोशिश करूँगा और फिर जंपर करके मैं दिखाने वाला हूँ आपको। आप चाहे तो जंपर करके आसानी से लगा सकते हैं। जंपर करने से ये होता है गाइस कि कभी कभार क्या होता है कि माइक में हीट लगने की वजह से हमारा नया माइक भी जो है वो वर्किंग नहीं करता है, वो ख़राब हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप अगर जंपर करके लगाते हैं माइक को तो आपका माइक जो है वो 100% सही रहेगा, वो ख़राब जल्दी नहीं होगा। इसलिए मैं यहाँ पर आज की इस वीडियो में आप लोगों को माइक को जंपर करके दिखाने वाला हूँ। अब इस 4 लेग्स का माइक को आप किस तरह से जंपर करके इसमें लगा सकते हैं। अभी काफ़ी मतलब वीडियो 1-2 वीडियो हमारा ऐसे भी है गाइस, माइक के ऊपर में मैंने बनाया हूँ जियो फ़ोन का, वो भी आप जाकर देख लेना, जो कि मैं उसको डायरेक्टली जैसे था उसे लगा के दिखाया हूँ उस पर।
और यहाँ पर मैं देख लीजिए 4 पॉइंट में मैंने गोल्डन कलर का जो पॉइंट था सारे पॉइंट में मैं शोल्डर कर दिया हूँ, वाइट कलर का कर दिया हूँ, शोल्डर कर दिया हूँ। ठीक है, आपको भी इस तरह से शोल्डर कर लेना है, तभी आपका जो जम्फर वायर इसमें लगेगा। इसमें इस कनेक्शन पर मैंने इस पॉइंट सब में जो है अब आगे आपको मतलब शोल्डर कर लेना है अच्छी तरीके से। देख लीजिए मैं यहाँ पर जम्फर वायर लगा रहा हूँ गाइस, और जम्फर वायर लगाने के बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बताने वाला हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। वीडियो काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। और इसी तरह का प्राइस जानकारी लेने के लिए और इस तरह का टॉपिक से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम इसी तरह का टिप्स एंड ट्रिक वाला वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। तो गाइस देख लीजिए मैं यहाँ पर जम्फर कर दिया हूँ अपने माइक पर। देख लीजिए एक ऑडियो सिग्नल का गाइस, और एक हमारा माइक सप्लाई यानी पॉजिटिव, ठीक है, और 2 ग्राउंड है हमारा। ठीक है, तो 2 ग्राउंड को मैं एक ही तार में दोनों ग्राउंड को शॉर्ट कर दिया हूँ आपस में। देख लीजिए आपको चारों पॉइंट में नहीं जोड़ना है, ग्राउंड का पॉइंट को जो आपको है अच्छी तरीके से जो है इधर जो दोनों को एक साथ में जोड़ देना है, या फिर आप एक पॉइंट में भी जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो मैं दोनों में जोड़ करके आपको दिखाया हूँ यहाँ पर। ठीक है, तो देख लीजिए मैं यहाँ पर जम्फर कर लिया हूँ गाइस अच्छी तरीके से। और जम्फर करने के बाद वो अब हमारे जो पीसीबी बोर्ड में जो हमारा जो कनेक्शन है उसमें हम फिर इसको जम्फर कर लेंगे, तो हमारा माइक जो है वो 100% वर्किंग करेगा गाइस, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट जरूर कर सकते हैं, मैं उसका नेक्स्ट में रिप्लाई देने की उसको मैं ज़रूर कोशिश करूँगा गाइस। आपका कमेंट का जवाब देने की कोशिश ज़रूर करूँगा, और आपका हेल्प करने की कोशिश ज़रूर करूँगा। ठीक है, तो गाइस देख लीजिए यहाँ पर मैं जम्पर कर लिया हूँ गाइस, तो हमारा वर्किंग जो है वो सक्सेसफुल हो चुका है गाइस। देख लीजिए हमारा काम जो है वो 100% वर्किंग होने लग जाएगा गाइस, क्योंकि इस तरह से आप अगर माइक लगाते हैं गाइस तो आपका माइक एक भी ख़राब नहीं होगा। और अगर आप हॉटगन की मदद से लगाते हैं तो फिर आपका माइक जो है कभी कभार ख़राब भी हो जाता है हम लोगों से भी। ठीक है, जल्दी नहीं होता गैस, लेकिन फिर भी अगर हीट ज़्यादा लग जाता है तो ख़राब हो जाता है गैस, नहीं तो फिर नहीं होता है। तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसी प्रकार से जम्पर करके भी माइक को लगा सकते हैं। तो देख लीजिएगा यहाँ पर मैंने माइक को यहाँ पर एक आपको टेप मार लेना है, डबल टेप या फिर टेप लट्ठा आपको यहाँ पर लगा लेना है, ताकि हमारा माइक जो है वो अगर मैं इसको अच्छे तरीके से लगाऊँ तो हमारा शॉर्ट ना हो। ठीक है, तो यहाँ पर देख लीजिए मैं ब्लैक टेप तो नहीं, देख लीजिएगा रेड कलर का टेप मैंने यहाँ पर लगा दिया हूँ, ताकि हमारा पॉइंट जो है वो शॉर्ट ना हो। ठीक है, तो अब चाहते हैं हमें कोई लट्ठा का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। देख लीजिए माइक को हम सेम पोजीशन में उस तरह से रख दिया हूँ, और रखने के बाद देख लीजिए अब मैं इसको अच्छी तरीके से लगा लेंगे अपने फ़ोन पर। देख लीजिए मैं यहाँ पर अच्छी तरीके से लगा दिया हूँ, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे आसानी से अपने घरों पे कर सकते हैं। अगर आप मोबाइल की रिपेयरिंग का काम सीखना चाहते हैं तो आप इस प्रकार से वीडियो को देखते रहिए, वॉच करते रहिए वीडियो को, क्योंकि हम इसी तरह का टिप्स एंड ट्रिक वाला वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ डेली इस चैनल पर। तो देख लीजिए गाइस यहाँ पर मैंने आपको लगा के दिखा दिया हूँ माइक 100% माइक वर्किंग करेगा गाइस। आई होप आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, तो एक लाइक ज़रूर करना। तो चलिए गाइस मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में, बहुत ही जल्द फिर आपसे मुलाकात होगी।